दुनिया के इस सबसे मेनेटास्टिक जानवर के बारे में कुछ अजीब और मजेदार बातें सुनना चाहेंगे। फैक्ट नंबर 1, शेर का दांचा देख के लगता है जैसे जिम के सभी लेग डेज स्किप कर दिए हो। बहुत पतले पैर होते हैं। फैक्ट नंबर 2, मेल लायंस 20 घंटे तक सोता है, मतलब उनका असली मंत्र है ईट स्लीप रिपीट। फैक्ट नंबर 3, जब लायन दौड़ता है तो उसकी दाढ़ी हवा में उड़ती है, एकदम स्लो मोशन बॉलीवुड हीरो जैसा लगता है। फैक्ट नंबर 4, लायंस का ग्रुप प्राइड कहलाता है, शायद इसीलिए उनका एटीट्यूड हमेशा किंग ऑफ द जंगल वाला होता है। और फैक्ट नंबर 5, सबसे फनी शेर की दहाड़ इतनी जोर की होती है कि 8 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है, मतलब अपने क्रश को इंप्रेस करते वक्त ही प्यार की दाहत देना उनका स्टाइल है। तो दोस्तों, कौन सा फैक्ट सबसे ज्यादा मजेदार लगा? कमेंट करो और शेयर करना मत भूलना। बाय।